गाइस पहली बारिश का मज़ा छोले समोसे के साथ लेंगे। इसे थोड़ा सा क्रश करने, आज घर में चने बने थे, ऊपर से हमने चने डाल दिए, थोड़ी सी क्रश गाजर, अनियन, थोड़े से प्याज। दही में हमने थोड़ा सा खट्टा मीठा बनाया है। दही में हमने जीरा पाउडर, शुगर, काली मिर्च डाली है। ऊपर से पिंच काला नमक, जीरा पाउडर, चाट मसाला। एक बार फिर ऊपर से चने डालें। अगेन 1 चम्मच दही, धनिया। रेडी टू सर्व। बारिश का मज़ा चाट के साथ उठाइए और मेरी वीडियो को लाइक, शेयर, सब्सक्राइब जरूर करें।